हेलो दोस्तों, आज हमको ऐसा क्वेश्चन बताएंगे जो बार बार परीक्षा में रिपीट होता है। जैसे दोस्तों पहला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का लसा 225 है तथा मसा 5 है। यदि एक संख्या 25 हो दूसरी संख्या क्या होगी? दोस्तों देखिए कैसे लगेगा। जैसे दोस्तों पूछा है दो संख्याओं का, इसका पहले देखिए पहली इसका इसका एक सूत्र होता, फार्मूला होता, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर एल गुणे लस गुणे मस। देखिए पहली संख्या हमारा क्या है? पहली संख्या हमारा देखिए 25 है। 25 गुणे दूसरी संख्या पूछा है, 25 गुणे सेकेंड संख्या बराबर लसा कितना है 225 है, गुणे मौसा कितना है 5 है। पाँचवा में 25 काटेंगे, फिर दोस्तों देखेंगे इसमें 5 से कटेगा नहीं, 5 24, पाँचवा में 25, तो दूसरी संख्या हमारा कितना हुआ 45 हो गया। अब दोस्तों देखेंगे 45 का है, 45 देखिए ऑप्शन नंबर दूसरा सही है। इसी तरह दोस्तों हम दूसरा क्वेश्चन अपना देखेंगे जो परीक्षा की दृष्टिकोण से वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो बार बार प्रतियोगी परीक्षा में रिपीट होता है दोस्तों। जैसे इसमें देखेंगे हम दोस्तों, इसमें दो संख्याओं का अनुपात 4:5 है और उनका महत्तम समावर्त 8 है, तदनुसार उसका लघुत्तम समावर्त कितना होगा? दोस्तों सबसे पहले देखिए क्या करेंगे, ये अनुपात में दिया, इसका दो संख्याओं का जो लसम है अनुपात में दिया 4:5 में है। सबसे पहले 8 चौक 32, फिर 8 5 40। अब इसका देखिए मौसा निकालेंगे, 8 से काट दीजिए सीधे, 8 चौक 32, 8 5 40। देखिए कितना हो रहा, 8 गुणे 4 गुणे 5, डायरेक्ट ले लेंगे। देखिए 5 चौक 20, 20 बटे 160, तो इसका आंसर हो जाएगा 160। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।